मुझे चयन किया फर्स्ट लेवल के लिए। पत्नी को और उनको भी दीक्षा दिलवा दी है, दोनों को। जी जी, खुश है। इनको दोनों को भी दीक्षा दिलवा दी है गुरुदेव। और बहुत अच्छा किया। वैसे पहले से स्वास्थ्य में तीनों के में ही बहुत आराम है। गुरुजी स्वास्थ्य के हिसाब से सारी जो है प्रॉब्लम्स बीमारियों में सब में बहुत कुछ आराम है। बस गुरुदेव वो मेन चीज़ अटक रही है आके वही हवेली वाली बात पे, मुद्दे पे। वो हवेली जो है महावन महावन नहीं हुआ, महावन नहीं हुआ। करा दिया गुरुदेव आपने महावन, पर वहाँ प्रॉब्लम ये आ रही है गुरुदेव कि वो हवेली किसी को, हमारे दादाजी को भी मिली थी। तो हमारे पितृ तो मुक्त हो गई, मेरे को एहसास भी हो गया, मेरी माता जी का भी एहसास हुआ जब करने में आया था मावशा में, तो कि मेरी माता जी मुक्त हुई है, प्रसन्न होकर आशीर्वाद होकर जा रही है। पर पितृ वो हवेली के दूसरे हैं गुरुदेव, तो अभी रात में दिन में परेशान कर रहे हैं गुरुदेव, आवाज़ें आती हैं और वो कहते हैं, धमकी देते हैं कि आपके कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। आपके बिकने नहीं देंगे। आपने बताया था, वही बोलते हैं इसको सपने में धमकी देते हैं कि हम बताते हैं, आप आग बंद करके हवेली देखिए। आपने उसमें वहाँ हवन नहीं किया? हाँ आपने दिया था, वो मैंने कर लिया था जाती, 2 महीने हो गए। आंखें बंद करिए, अपना घर देखिए, हवेली देखिए, एकदम पवित्र है, एकदम पवित्र है। दरबार तो बना है। अच्छा, किसको आती है आवाजें, किसको आती है? मेरे को भी आती है, इसको भी आती है गुरुदेव, सुबह जगाते हैं। देखिए आ रही की आवाज, अपना हवेली देखिए, देखो कोई आवाज आ रही है, सुनने की कोशिश करिए, सुनिए। रात में ही नहीं, दिन में भी आती है गुरुदेव आवाज, जैसे नहीं, रात हो गए, अब तो 11 बज रहा है रात का। आप देखिए आवाज, देखिए आ रही है आवाज। आप भी कह रहे हैं, आप पत्नी भी कह रहे हैं, सुने कुछ आ रहा है? नहीं अभी तो नहीं आ रही यहाँ से तो, पर वहां पे जो झाड़ू लगाने की आवाज है, झाड़ू लगाने की आवाज है। सुबह मेरे को इसकी आवाज में जगाते हैं, इसको मेरी आवाज में बोलेगा निधि, जैसे मेरे को बोला, फिर मैं देखूंगा तो ये तो सो रही है और वो जगाते हैं। और रात में बैंड बजेगा, ढोल बजेगा गुरुदेव, तेज, जो बिल्कुल सिर में ऐसा नहीं हो जाता। मैं भी डॉक्टर हूँ, ये भी डॉक्टर है गुरुजी, पर हालत ऐसी कर रखी है हमारी। क्या ये तो सकारात्मक है जो आप बता रहे हो, ये सकारात्मक ऊर्जा है जो आपको जगाती है। ढोल बजते हैं, मृदंग ये सकारात्मक है बेटा, ये सकारात्मक है। ये अच्छा जो आप नकारात्मक। बता रहे हो ये तो सकारात्मक है, ये नकारात्मक थोड़ा ना है। और गुरुदेव पायल की आवाज बजती है, एक पायल की, वो पिछले 5-6 साल से अच्छा। बज रही है। और उसे मरोड़ चलती है, इसके वाइफ के, वो डर जाती है कि अब मरोड़ चलती है, फिर रात को 12-1-2 बजे फ्रेश होने जाना पड़ता है, पेट दर्द हो जाता है। अच्छा, आंखें बंद करो, हम क्यों आप इतनी बात ही करें, इतनी आंखें बंद करें। और एक गुरुदेव, इन सबके भ्रम नष्ट कर दिए, इन सबके भ्रम नष्ट किए जाए, शिव नष्ट करके सेवकाओं को खिला दिए। और जब भी पीछे का भ्रम देखने की कोशिश करें तो इनकी कस की पिटाई हो, जम के दरबार पिटाई करें इन लोगों की। आंखें बंद, पीछे इतने शरीर बदमाश हैं, सब खींच के आगे लाए जाए, इनके स्वयं के शरीर जो इनको भ्रमित करते हैं स्वयं को। ओम शिव नष्ट करके सेवकाओं को खिला दिए। बैलेंस, प्रहार, स्मृति से नष्ट कर दिया है सब। हवेली भी नष्ट कर दिया है, हवेली देखते रहिए अपने आप लोग, हवेली की स्मृति नष्ट कर दिया। शिव पूरी हवेली निकाल के नष्ट करके सेवकाओं को खिलाए। खो जाए पूरी, खा जाए पूरी हवेली, खा के उगल दें। 5 बार ओम नमः शिवाय बोले, आँख खोले। ओम शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, आँख खोले। नमः शिवाय, ओम। असल में क्या रहा है, हवेली को लेकर के आप लोगों में मृत्यु का भय रहा है हमेशा। हाँ मौत। हाँ गुरुदेव, डराया होते उस और हवेली ने, बस्ती सुन तो थी, ली। छत बस्ती थी गुरुदेव। सुन लीजिए, और भय का ही भूत होता है, हमेशा ध्यान रखिए। और आज भी आप लोग उसी भय के कारण ये दिख रहा, वो सुन रहा, ये करते रहते हैं, क्योंकि आप लोग ढूंढने की कोशिश, पहले तो होता था, अब आप सुनने की कोशिश करते हैं, देखने की कोशिश करते हैं। हाँ पर गुरुदेव बहुत अब नगण्य हो गया, अब तो भय ही नहीं लगता, 80% तो लगभग खत्म हो गया डर तो। नहीं, माँ बाबा को भय याद तो है ही करके गायब नहीं, हो जाता है। नहीं है, भय तो है ही नहीं, 1% नहीं, 10 भी नहीं है। हाँ नहीं है गुरुदेव, नहीं वो है। भय तो बताइए। हाँ, नहीं है, बिल्कुल भय नहीं है, अब बिल्कुल आप भय लोग नहीं क्या है। करते हो, अब सुनने की कोशिश करते हैं, सुनने की, आ रहा कि नहीं आ रहा, ये वाला करते हैं। पहले अपने आप हुआ करता था। नहीं गुरुदेव, मैं 8:30 बजे क्लिनिक से आता हूँ ना, उसके बाद में बजना चालू हो जाती है, तो मैं ऐसे कान को भी दबा लेता हूँ। वो स्मृति बनाते रहते। पढ़िए, ये आप लोगों का रिपोर्ट कार्ड है, पढ़िए। ठीक है गुरुदेव, इसको भी धीरे धीरे कृपा से कम हो जाएगा, भजन कर रहे हैं, हो जाएगा, भजन से कम हो जाएगा। पढ़ लिया। और ये आपके अंदर स्मृति एक बनी हुई है,
ये स्मृति एक बनी, इसको पढ़िए। बचेंगे बचेंगे तो खुद हो जाएगा। क्या बेचेंगे तो अनिष्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? नहीं बेचें उसको गुरुदेव। स्मृति बनी हुई थी कि बेचेंगे तो अनिष्ट हो जाएगा, बिकेगी नहीं, बिकेगी तो अनिष्ट। अब कुछ नहीं है। वो तो पूरा डिक्लेयर कर रखा है सबको, मैंने आपको बताया था पहले, कह रखा है कि इसको निकालनी है हमको, तो जयपुर शिफ्ट होना है। हाँ, लगता है ऐसा ना हो बेचे कुछ हो जाए, कहीं वो हो जाए। अब ये आशीर्वाद दो गुरुदेव, ये जल्दी से जल्दी इसका काम हो जाए, ये आशीर्वाद दो, कोई विघ्न न आए। करिए, सब कुछ करिए, संकल्प प्रार्थना करिए, हो जाए, खुश। नेक्स्ट। इसका माइका बंधा हुआ है।